मेरे लिए इस पूरी दुनिया में इस इंसान से ज्यादा जरूरी कुछ भी नहीं है। ना पैसा, ना घर, ना गाड़ी, ना बंगला, ना जमीन, ना जायदाद, कुछ भी नहीं। मैं इस इंसान के साथ अपनी जिंदगी बिता सकती हूँ भूखे पेट, क्योंकि मेरे लिए इस इंसान का साथ मायने रखता है। ये दुनिया चाहे कितनी भी मेरे को नीचे गिराने की कोशिश करे, ताने देने की कोशिश करे, हम दोनों को अलग करने की कोशिश करे, ये दुनिया हम दोनों के बीच कभी नहीं आ सकती।